गाइज आप सभी लोगों ने अपनी लाइफ में बहुत सारे ड्राइवर्स को देखा होगा जिनकी ड्राइविंग स्किल्स बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट लेवल होती है, लेकिन वहीं कुछ ऐसे स्टूपिड ड्राइवर्स भी होते हैं जो कि अपने साथ साथ अपने मालिक का भी लाखों रुपए का नुकसान करा देते हैं। और ऐसे स्टूपिड ड्राइवर्स तो आपने कभी न कभी तो जरूर देखे ही होंगे, जो कि खुद तो डूबते ही डूबते हैं, साथ में दूसरे को भी ले डूबते हैं। तो गाइज वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी को बहुत ज्यादा मजे आने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को, मोस्ट स्टूपिड पीपल्स ऑन रोड। गाइज आप सभी लोगों ने ऐसे ट्रक तो कभी ना कभी जरूर देखे ही होंगे जिन ट्रकों में बहुत सारी गाड़ियों को भर के एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जाता है। लेकिन तब क्या होगा जब इसी ट्रक को कोई स्टूपिड ट्रक ड्राइवर चला रहा होगा। ऐसे ही ये स्टूपिड ट्रक ड्राइवर ट्रक में लोडेड बहुत सारी गाड़ियों को लेके जा रहा था, तभी अचानक से ये अपने ट्रक को एक ब्रिज के नीचे से निकालता है और फिर ट्रक के ऊपर रखी सारी की सारी गाड़ियां ब्रिज के नीचे दबकर डैमेज